गाइस गुरु जी के आश्रम पहुंचने वाले हैं। अगर ये रास्ता सही है तो वाह। वाह गाइस, ये मेरे लेफ़्ट में अगर आप देख पा रहे हैं गुरु जी का आश्रम स्टार्ट हो चुका है इधर से। सॉरी, आगे है एंट्री। आज तो फ़िलहाल बंद है, वरना इस सड़क पे गुरु जी के भक्त बड़ी लंबी लाइन लेकर खड़े रहते हैं। यहाँ पर है। ये कब कब ओपन रहते हैं? मंडे सुबह से शाम, थर्सडे फ्राइडे सैटरडे संडे शाम को 5 से 9 10। सर मंडे हो गया। मंडे ओपन 12 आवर्स, 12 आवर्स। ट्यूसडे वेडनेसडे इज ऑफ। ओके, थर्सडे फ्राइडे सैटरडे संडे 5 to 10। 5 to 10। ओके, मंडे आओ, सबसे बढ़िया। मंडे कम ऑन मंडे। कम ऑन, आई विल। श्योर, थैंक यू। गाइस, ये लिखी है टाइमिंग यहाँ पर। मंडे ट्यूसडे वेडनेसडे ऑफ, थर्सडे फ्राइडे सैटरडे। मंडे का मॉर्निंग 8 से इवनिंग 7:45। थर्सडे को 5 से 10। आई मीन थर्सडे फ्राइडे सैटरडे संडे शाम के 5 से रात के 10 बजे तक। ये मेन रोड इधर है, मैं यहाँ से आया हूँ। इधर से ही आना होता है जी। जैसे मैं कह रहा था, ये है मेन रोड। मैं फ़िलहाल यहाँ से आया हूँ अंदर से, शॉर्टकट लेते हुए छतरपुर से। मेन रोड से यहाँ से आना होगा आपको। यहाँ इनकी पार्किंग रहती है। आज ये बंद है, ट्यूसडे वेडनेसडे ऑफ रहता है ये। अब हम मेन रोड से जाएंगे वापस छतरपुर को घर। आज तो आश्रम बंद है, लेकिन तब ओपन होता तब आश्रम। तो इधर से इधर तक, आगे तक 2 किलोमीटर दूर तक गाड़ियों की पार्किंग। तो आपको गाड़ी अपनी यहीं कहीं पार्क करनी होगी। इधर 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 उधर। और अब इन्होंने नई पार्किंग की है इनकी,
इस बाउंड्री वॉल के नेक्स्ट में, सामने जो बाउंड्री वॉल है। गाइस ये रास्ता वापस छतरपुर को जाएगा। मैं अब यहीं से जाऊंगा और इस तरफ फरीदाबाद। जय हनुमान जी की जय हो। नमस्ते पंडित। जय श्री राम। जय श्री यार ये बस, ये भी एक बस प्रसाद लेना जा रहे ड्राइवर ने तो भेज देने। हम अपने और आगे चलते हैं टुवर्ड्स भाटी माइंस एंड फरीदाबाद, बट फरीदाबाद तो नहीं जा रहा मैं, आगे भाटी माइंस है। तो लेट्स सी कहाँ तक जा सकता हूँ। बस मज़ा बहुत आ रहा है अपनी साइकिल भगाने में। ट्रैफिक तो है ही नहीं ना आगे बराबर। ऐसा मैं यहाँ अंदर जाने की सोच रहा हूँ। के राजपूत रेजिमेंट। ओके वाओ सनसेट।
ज़्यादा अंदर नहीं जाता हूँ क्योंकि ज़्यादा अंदर नहीं जाऊँगा तो गेट पर कोई था नहीं, तो नो आइडियाज़ गेट कब बंद हो जाए। एक और गेट आ गया यहाँ पर, पूछते हैं यहाँ पर है क्या। इसके आगे नहीं जाऊँगा मैं, कहीं से वापस चलते हैं अब। नमस्ते जी। नहीं, मैं ऐसे ही साइकिल चला रहा था, अब वापस जा रहा हूँ क्योंकि ये तो आर्मी का एरिया कैमरा लगा रखा है। जी जी मैं जी नहीं, अंदर नहीं जा रहा, मैं वापस जा रहा हूँ सर। यहाँ पर एक ऐसा गेट सेंचुरी का है अंकल जी, वो कहाँ पर होगा? कौन सा? असोला सेंचुरी का। असोला जो हाउसिंग कॉम्प्लेक्स है ना, जी जी, वो उस गेट से जाते हैं अंदर। तो आगे से राइट जाऊँ? ये गुरुजी आश्रम से निकल जाओ। जी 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 गुरुजी आश्रम से निकल गए, असोला हाउसिंग कॉम्प्लेक्स कॉलोनी है। जी, असोला हाउसिंग कॉम्प्लेक्स कॉलोनी के बीचों बीच में निकल के किसी को पूछ लेना मिडिल ऑप्शन से गेट कौन सा है, वहीं पे। थैंक यू। गाइस वापस जा रहा हूँ मैं क्योंकि ये है, यहाँ अलाउड नहीं आना। अब थक गया मैं, एटलीस्ट 7 किलोमीटर तो साइकिल चलाई है मैंने। अब दोबारा 7 किलोमीटर वापस। ये जगह बहुत सुंदर है। भाई इस तरफ किसी और दिन जाऊंगा, ये अंधेरा भी हो जाएगा थोड़ी देर में। वापस चलते हैं छतरपुर को। सनसेट होने वाला है गाइस, घर चलते हैं। अब ढलान आ गई, पैडल नहीं मारते।